एक लड़की ट्रेन से जा रही थी। अचानक उसके हाथ से एक अमरूद का फल नीचे गिर जाता है। शाम हल्की बारिश होती है और उसमें से छोटा सा पौधा निकल आता है। अगले दिन तेज धूप के कारण अमरूद का पौधा सूखने लगता है। अमरूद के पौधे को सूखते देख एक तोता उसमें पानी देने लगता है और धीरे धीरे पेड़ बड़ा हो जाता है और उसमें फल आ जाते हैं। तोता बहुत खुश होता है, लेकिन एक दिन एक आदमी आता है और उस पेड़ को काट ले जाता है। ये देख तोता रोने लगता है। फिर चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।